Hello everyone, my name is Arman Ansari and you're watching Arman Ansari YouTube channel. So let's get started the video. तो गाइस इस वीडियो में आप सभी लोगों को बताऊंगा HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशन एंड फीचर को। अगर आप लोग भी जानना चाहते हो HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन की स्पेसिफिकेशन एंड फीचर को और साथ में लॉन्च डेट और प्राइस को भी जानना चाहते हो तो आप लोग इस वीडियो को एंड तक देखेंगे, आप लोगों को सारी चीज वीडियो में पता चल जाएगी। तो गाइस इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को एक चीज बता दूं, जो ये आप लोगों को देखने को मिलता है स्मार्टफोन HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन, ये स्मार्टफोन लॉन्च हो चुका है और इस स्मार्टफोन में आप सभी लोगों को देखने को मिल जाएगी डिस्प्ले, और आप लोगों को देखने को मिल जाएगा HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन में डिस्प्ले 6.53 इंचेस का मिलेगा, वाटर ड्रॉप नॉच डिजाइन के साथ आने वाला IPS LCD का इस स्मार्टफोन में आप लोगों को देखने को मिलेगी डिस्प्ले, जहां पे आप सभी लोगों को देखने को मिल जाएगा HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन में जो इस स्मार्टफोन की ऑपरेटिंग सिस्टम वो आप लोगों को देखने को मिल जाएगी। HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन में ऑपरेटिंग सिस्टम एंड्रॉइड वर्जन 9.0 की पाई देखने को मिलता है। और गाइस HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन में जो देखने को मिल जाती है इस स्मार्टफोन की चिपसेट वो आप लोगों को देखने को मिल जाएगी MediaTek Helio 6763T देखने को मिलेगा। तो गाइस आप सभी लोगों को देखने को मिलेगी इस स्मार्टफोन में जो प्रोसेसर वो आप लोगों को देखने को मिल जाएगा ऑक्टा कोर 2.3 गीगाहर्ट्ज क्वाड कोर कॉर्टेक्स A53 प्लस 1.65 गीगाहर्ट्ज क्वाड कोर कॉर्टेक्स A53 देखने को मिलेगा। तो गाइस आप सभी लोगों को इस स्मार्टफोन में देखने को मिलती है जो रैम वो आप लोगों को 2 GB का रैम मिल जाएगा, जहां पे आप लोगों को HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन में ग्राफिक्स कार्ड देखने को मिलेगी Mali G71 MP2 का। तो गाइस आप सभी लोगों को देखने को मिलता है HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन में जो इस स्मार्टफोन की इंटरनल मेमोरी 32 GB का इंटरनल मेमोरी मिलेगा, 256 GB का एक्सपेंडेबल मेमोरी मिल जाएगा। तो गाइस आप सभी लोगों को इस स्मार्टफोन में जो रियर कैमरा देखने को मिलेगा वो आप लोगों को ट्रिपल कैमरा का सेटअप देखने को मिल जाएगा, जहां पे आप लोगों को देखने को मिल जाएगी इस स्मार्टफोन में ट्रिपल कैमरा वो आप लोगों को देखने को मिल जाएगी 12 मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा, 2 मेगापिक्सल का सेकेंडरी कैमरा, 2 मेगापिक्सल का ट्रिपल कैमरा, और इस स्मार्टफोन में आप लोगों को एक LED फ्लैश भी देखने को मिलता है रियर में। और आप सभी लोगों को HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन में जो देखने को मिलेगी बैटरी वो आप लोगों को काफी सही देखने को मिल जाती है, जहां पे आप लोगों को देखने को मिलता है 4000 mAh की बैटरी। तो आप लोगों को 4000 mAh की बैटरी भी मिलेगी, तो सही देखने को मिल जाती है एक तरफ से। तो गाइस आप सभी लोगों को HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन में जो फिंगरप्रिंट सेंसर देखने को मिलेगी वो आप लोगों को रियर में देखने को मिलता है। तो गाइस आप सभी लोगों को इस स्मार्टफोन में फिंगरप्रिंट सेंसर भी देखने को मिलता है वाटर ड्रॉप नॉच डिजाइन के साथ इस स्मार्टफोन में आप लोगों को डिस्प्ले देखने को मिलता है। तो ये स्मार्टफोन आप लोगों को अच्छे से देखने को मिलते हैं और इस स्मार्टफोन की आप लोगों को डिजाइन भी थोड़ी अच्छी देखने को मिल जाती है। तो गाइस आप सभी लोगों को HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन में जो देखने को मिलने वाली इस स्मार्टफोन की जो आप लोगों को देखने को मिलेगी स्लॉट वो आप लोगों को देखने को मिलेगा 2 सिम स्लॉट, जहां पे आप लोगों को एक माइक्रो SD स्लॉट मिल जाएगा और इस स्मार्टफोन में आप लोगों को 3.5 mm की हेडफोन जैक भी मिलेगी। तो गाइस HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन में ऐसे में काफी सारे फीचर्स अच्छे देखने को मिलते हैं और ये स्मार्टफोन नेटवर्क सपोर्ट करेगा इंडिया में 2G 3G 4G। और गाइस HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन आप सभी लोगों को देखने को मिलेगी 2 कलर के वेरिएंट्स में, जहां पे आप लोगों को देखने को मिलेगा जो पहला कलर का वेरिएंट वो आप लोगों को देखने को मिलेगा अरोरा ब्लू, जो दूसरा कलर का वेरिएंट होने वाला है वो होने वाला है नाइट ब्लैक। तो गाइस अगर आप लोग HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन को लेना चाहते हो तो एक तरफ से आप लोग ले सकते हो, आप लोग अपने चॉइस के हिसाब से ले सकते हो। ऐसे में तो आप लोगों को इसमें अच्छे देखने को मिल जाते हैं बैटरी, कैमरा, फिंगरप्रिंट सेंसर और साथ ही में आप लोगों को मिल जाता है इस स्मार्टफोन में डिस्प्ले भी ठीक ही देखने को मिल जाता है। प्रोसेसर आप लोगों को उतनी अच्छी देखने को नहीं मिलती है, पर इस स्मार्टफोन में आप लोगों को रैम उतना भी अच्छा देखने को नहीं मिलता है, ग्राफिक्स कार्ड अच्छा देखने को मिल जाता है। तो गाइस अगर आप अपने चॉइस के हिसाब से लेना चाहते हो तो ले सकते हो। मेरा ओपिनियन यही रहेगा कि आप लोग अगर एक बैटरी वाले स्मार्टफोन को लेना चाहते हो वो भी आप लोगों को थोड़ी बहुत कैमरा भी अच्छा देखने को मिल जाए और आप लोगों को इस स्मार्टफोन के डिस्प्ले भी अच्छे देखने को मिल जाए। अगर आप लोग ऐसे स्मार्टफोन को बाई करना चाहते हो तो आप लोग इस स्मार्टफोन को बाई कर सकते हो। तो गाइस HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन में आप लोगों को ऐसे में अच्छे अच्छे फीचर्स तो देखने को मिल जाते हैं थोड़े बहुत। तो गाइस बस इस वीडियो में इतना ही। और गाइस मैं आप लोगों को बता दूं HTC Wildfire R70 स्मार्टफोन की जो प्राइस, तो गाइस ये स्मार्टफोन बेसिकली लॉन्च हो चुका है और इसकी जो प्राइस रखी गई है इसकी प्राइस है 11,999 रुपीज़। तो गाइज आप सभी लोगों को 11,999 रुपीज़ में देखने को मिल जाएगा ये स्मार्टफोन। और गाइज
और इस वीडियो में बस इतना ही। और गाइस मिलते हैं अगली वीडियो में। उससे पहले अभी तक आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं किए हो तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दो। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आती है तभी आप लोग इस वीडियो को लाइक करना। अगर आप लोगों को ये वीडियो ना पसंद आती है तो आप लोग इस वीडियो को डिसलाइक भी कर सकते हो। तो गाइस बस इस वीडियो में इतना ही। अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब करना ही करना और साथ में बेल आइकन दबाने के बाद ऑल पे चूज कर लेना, ताकि आप सभी लोगों को हमारे और भी आने वाली हर वीडियोज की नोटिफिकेशन आप लोगों के स्मार्टफोन और डेस्कटॉप पे मिलती रहेगी। तो गाइज आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करते हो साथ में बेल आइकन दबाने के बाद ऑल पे चूज कर लिया करो। तो गाइज अगर आप सभी लोगों का कोई भी इस स्मार्टफोन के रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन होगा तो आप लोग तुरंत जाओ कमेंट बॉक्स में, वहां पे आप लोग कोई भी पूछ सकते हो। कमेंट बॉक्स में जाकर कोई भी क्वेश्चन पूछ सकते हो HTC वाईफाई R70 स्मार्टफोन के रिलेटेड। तो गाइज बस इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।